नमस्कार, मैं डॉक्टर उपासना। मेरे यूट्यूब चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। ये है स्टोबल कफ सिरप। ये कफ सिरप अगर आपको सूखी खांसी की प्रॉब्लम है, खांसते खांसते आप वोमिटिंग भी कर देते हो, या फिर लंबे समय से आपको खांसी की प्रॉब्लम रहती है, या फिर जैसे सुबह शाम ठंडा थोड़ा मौसम होता है तो आपकी खांसी स्टार्ट हो जाती है, तो ये कफ सिरप आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है। अगर आप ये कफ सिरप बच्चे को दे रहे हो तो 2.5 ml दिन में 2 बार दें। अगर अडल्ट में दे रहे हो तो 5 ml दिन में 2 बार लें। ये कफ सिरप आप कम से कम भी 10 दिन तक ज़रूर ट्राई करें। 10 दिन में आप देखेंगे कि आपको कितनी भी पुरानी खांसी की प्रॉब्लम क्यों ना हो, उसमें बहुत ज़्यादा आराम लगेगा।